जैसा कि दोस्तों मैंने आपसे पिछले वीडियो में प्रॉमिस किया था कि बहुत ही जल्द हम सैमसंग की स्टॉपलर ऑटोमेटिक वॉशिंग मशीन का डेमो वीडियो आपके लिए लेकर आएंगे, जिसमें हम आपको ये बताएंगे कि आखिर आप इस मशीन में कपड़े कैसे वॉश कर सकते हैं। कपड़े इस मशीन में लोड करने से पहले आपको किन किन बातों के बारे में पता होना चाहिए और इस मशीन के लिए दोस्तों कौन सा डिटर्जेंट आपके लिए बेस्ट आएगा। साथ ही दोस्तों आपको ये भी बताएंगे कि ज्यादातर लोग इस मशीन में कपड़े वॉश करते समय ऐसी क्या गलतियां करते हैं जो कि आपको बिल्कुल भी नहीं करना चाहिए। सबसे पहले मैं आपको एक इंपॉर्टेंट बात ये बता दूं कि जब तो आप मशीन ऑर्डर करते हैं और मशीन दोस्तों आपके यहाँ डिलीवर हो जाती है, दोस्तों जहां पर भी रखकर आप मशीन को इस्तेमाल करेंगे वहां पर ये तीन चीजें होना चाहिए। पावर सप्लाई के लिए 16 एम्पियर का पावर प्लग होना चाहिए। वहीं मशीन में वाटर सप्लाई के लिए प्रॉपर नल का टैप का होना जरूरी है और उसमें वाटर का प्रेशर भी प्रॉपर होना चाहिए। इसके अलावा दोस्तों मशीन में जब भी कपड़े वॉश हो जाता है तो जो भी वेस्ट वाटर होता है उससे निकलने के लिए प्रॉपर ड्रेनेज की व्यवस्था भी होना चाहिए। अब हम बात करते हैं कि दोस्तों आखिर सैमसंग की स्टॉक ऑटोमेटिक वॉशिंग मशीन में आप कपड़े कैसे वॉश कर सकते हैं। आपको यहाँ पर फ्रंट में ये पैनल मिलता है जिसमें आपको एक तरफ जो है वो ऑटोमेटिक वॉशिंग साइकिल्स मिल जाती है और दूसरी ओर को यहाँ पर मैनुअल वॉशिंग प्रोग्राम मिलता है। तो वन बाय वन इस पूरे पैनल पर जो फीचर दिए हुए हैं अब हम उसके बारे में जानना शुरू करते हैं। यहाँ से तो पावर ऑन करेंगे, कुछ बीप साउंड आपके सामने प्ले होगा और आपकी मशीन जो है वो ऑन हो जाती है। अब वॉश साइकिल आप कैसे सेलेक्ट कर सकते हैं, इसके लिए ये बटन दिया हुआ है, यहाँ पर ऑलरेडी मेंशन है वॉशिंग साइकिल। तो आप वन बाय वन यहाँ से जो है वो वॉश साइकिल को सिलेक्ट कर सकते हैं। सबसे पहले हम बात करते हैं तो नंबर 1 वॉशिंग प्रोग्राम की जो है नॉर्मल है कि जो भी आपके यहाँ डेली रूटीन के कपड़े निकलता है, चाहे दोस्तों अगर आपकी कोई साड़ी हो, शर्ट हो, पैंट हो, यानी कि मिक्स टाइप की क्लॉथ हो जो कि आप रोजमर्रा की जिंदगी में वॉश करते हैं, तो उसके लिए आपको नॉर्मल वॉशिंग प्रोग्राम चूज करना है। उसके बाद सेकंड वॉशिंग प्रोग्राम आता है यहाँ पर क्विक वॉश। क्विक वॉश का मतलब ये है कि कम समय में आपकी कपड़ों को वॉश कर देना। आपको इस वॉशिंग प्रोग्राम को किस कंडीशन में यूज करना चाहिए, मान के चले आपके पास कम कपड़े हैं और वो कम गंदे हैं, तो उस कंडीशन में आप इस वॉशिंग प्रोग्राम को इस्तेमाल करें जिसके कम समय में इस प्रोग्राम के थ्रू बहुत अच्छी तरीके से कपड़े वॉश हो जाएंगे। इसके बाद हम बात करते हैं अगले वॉशिंग प्रोग्राम की जो है डेलीकेट यानी कि नाजुक कपड़े, जो भी पार्टी वेयर के कपड़े वगैरह होता है वो आप इस वॉशिंग प्रोग्राम में वॉश कर सकते हैं। वहीं अगले वॉशिंग प्रोग्राम की बात करें तो वो है बेडिंग यानी कि जो भी बेड की चादरें वगैरह होती हैं या फिर ब्लैंकेट वगैरह होती हैं वो आप इस वॉशिंग प्रोग्राम में वॉश कर सकते हैं। वॉश साइकिल के हिसाब से आप यहाँ पर देख रहे होंगे कि टाइमिंग भी आ गया है, यानी कि बेडिंग का अगर आप वॉश प्रोग्राम यूज करेंगे तो 93 मिनट्स मशीन लेगी जिसमें आपके कपड़े वॉश होंगे, रिंस होंगे और अंत में मशीन कपड़ों को ड्राई करके सुखा भी देगी। तो यहाँ पर टोटल टाइमिंग इस प्रोग्राम में 93 मिनट्स की लगती है। वैसे डेलीकेट्स में आपने पहले देखा होगा कि 44 मिनट की जो है वो टाइमिंग लगती है। तो हर एक वॉशिंग प्रोग्राम का अपना अपना टाइप होगा कपड़ों के अकॉर्डिंग। जींस यानी कि सीधी सी बात है, आपको समझ में आ गया होगा कि आप आपकी जो भी जीन्स वगैरह है वो इसमें अच्छी तरीके से वॉश कर सकते हैं। इसके अलावा अगला वॉशिंग प्रोग्राम है यहाँ पर 6 नंबर का, वो है एनर्जी सेविंग वॉशिंग प्रोग्राम में क्या होता है तो मशीन जो है वो काफी कम इलेक्ट्रिसिटी कंज्यूम करती है और इस दौरान मशीन काफी रुक के भी चलती है, यानी कि फास्ट कपड़ों को रोटेट नहीं करेगी और धीरे धीरे अच्छी तरीके से वॉश करेगी। तो आपको ये प्रोग्राम कब यूज करना है कि मान के चले कि बहुत ही कम गंदे कपड़े आपके पास हैं, ज्यादा गंदे नहीं हुए हैं और आपके पास ज्यादा कपड़े और आप चाहते हैं कि टाइमिंग का आपको कोई इश्यू नहीं है और आप पावर सेविंग भी करना चाहते हैं, तो इस वॉशिंग प्रोग्राम में कपड़े वॉश कर सकते हैं। अगला वॉशिंग प्रोग्राम है रिंस प्लस स्पिन। इसका मतलब यह है, रिंस का मतलब होता है कपड़ों को खंगालना और स्पिन का मतलब होता है उन्हें ड्राई करना। मान के चले कि आपने कपड़े जो है वो बाहर वॉश कर लिए हैं लेकिन खंगाले नहीं है और उन्हें निचोड़ा नहीं है, तो आप ये वॉश साइकिल यूज कर सकते हैं जिसमें दोस्तों आपके कपड़े खंगाले भी जाएंगे और अच्छी तरीके से घुमाकर स्पिन करके उन्हें निचोड़कर ड्राई भी किए जाएंगे। 8वां वॉशिंग प्रोग्राम मिलता है इको टब क्लीन का और इस वॉशिंग प्रोग्राम को कब यूज करना है तो मैं आपको बता दूं कि क्या होता है कि जब कभी भी हम मशीन में लगातार कपड़े वॉश करते हैं तो जो भी गंदगी वगैरह होती है, कपड़ों का मेल होता है या जो भी रूए होते हैं वो ड्रम के पीछे की ओर यानी कि बैक साइड में भी जमा हो जाता है और आपका ड्रम जो है वो गंदा हो जाता है। इसके लिए दोस्तों आपको इको टब क्लीन फीचर को यूज करना काफी जरूरी है और इसे दोस्तों आपको 30 वॉश साइकिल से लेकर 50 वॉश साइकिल के बीच में एक बार यूज करना ही है। मान के चलें कि अगर आपके यहाँ बोरवेल का पानी आता है या फिर टैंकर का पानी आता है जो कि हार्ड वाटर है और उसका टीडीएस लेवल काफी ज्यादा बढ़ा हुआ है, तो ऐसे में दोस्तों आपको टब क्लीन फीचर 30 वॉश साइकिल से लेकर 40 वॉश साइकिल के बीच में एक बार यूज करना ही है। क्या म्युनिसिपल कॉर्पोरेशन यानी कि नगर निगम का पानी आता है और वो इतना ज्यादा हार्ड नहीं है, तो ऐसे में दोस्तों आप 40 से 50 वॉश साइकिल के बीच में एक बार टब क्लीन कर सकते हैं और टब क्लीन करने का दोस्तों जो टोटल टाइमिंग होता है वो 3 आवर्स होता है। जैसे आप इको टब क्लीन फीचर को यहाँ से सेलेक्ट करते हैं उसके बाद केवल आपको स्टार्ट बटन को प्रेस करना होता है और आपकी जो मशीन है वो आपकी टब को क्लीन कर देती है। लेकिन उसके पहले मैं आपको बता दूं कि टब क्लीन करने के लिए मार्केट में डीस्केलिंग पाउडर आता है और वो हर एक ब्रांड में आपको देखने को मिल जाएंगे और सैमसंग का भी अपना खुद का डीस्केलिंग पाउडर आता है। तो आपको यहाँ पर
डिटर्जेंट ट्रिक जो दी हुई है उसमें डालना होता है। उसके बाद कुछ बचा हुआ जो है वो आपको ड्रम में यहाँ पर चारों तरफ सर्कुलेट कर देना है, जिससे कि मशीन आपकी टब को प्रॉपर तरीके से क्लीन कर पाए। टब क्लीन के दौरान मशीन जो है वो ड्रम के बैक साइड की ओर से भी प्रॉपर क्लीनिंग करती है। आप यहाँ देख पा रहे होंगे कि छोटे छोटे आपको ये माइक्रो होल्स दिख रहे हैं। इन माइक्रो होल्स के थ्रू जो है वो डर्ट वगैरह या जो भी मेल होती है वो मशीन के ड्रम के पीछे की ओर भी जमा हो जाती है। इसलिए वो आपको टब क्लीन को टाइम टू टाइम क्लीन करना काफी जरूरी होता है। पल्सेटर देख रहे हैं, पल्सेटर में भी आपको छोटे छोटे होल्स यहाँ पर दिख रहा है। इन होल्स के थ्रू भी जो गंदगी वगैरह होती है वो ड्रम के बैक साइड में जमा हो जाती है। इसलिए तो आपको डिस्केलिंग यानी कि टब क्लीन को यूज करना काफी ज्यादा जरूरी है। इस मशीन में आपको यहाँ पर लेंट फिल्टर, जिसे कि हम मैजिक फिल्टर कहते हैं, वो भी मिल जाता है और इसको यहाँ से जिसे आप पुश करते हैं ये आसानी से रिमूव हो जाता है। आप ध्यान रखिएगा कि दोस्तों इस मैजिक यानी कि लिंट फिल्टर को आपको 7 से 10 दिनों में एक बार इसी तरीके से बाहर निकालना है। फिर यहाँ पर दोस्तों यहाँ पर लॉक दिए हुए हैं, इससे कि आप आसानी से ओपन कर सकते हैं। और नॉर्मली क्या होता है कि दोस्तों यहाँ पर गंदगी जम जाती है, कपड़ों का मेल या रुए यहाँ पर जो है वो फ्रीज हो जाता है। तो आपको निकाल कर इसे साफ करना है, वापस से इस तरीके से लगाएं और मशीन में दोस्तों नॉर्मली इस तरीके से बहुत ही इजीली आप जो है उसे दोबारा लगा सकते हैं। और एक अच्छी वॉशिंग क्वालिटी के लिए लिंट फिल्टर को टाइम टू टाइम साफ करना काफी ज्यादा जरूरी है। हमारा ये जो सेक्शन है वो कंप्लीट हो चुका है। अब हम बात करेंगे यहाँ पर जितने भी मैनुअल प्रोग्राम किए हुआ उसकी। तो डीले एंड का मतलब ये होता है कि आप अपने हिसाब से जो भी वॉश साइकिल वगैरह सेलेक्ट करना चाहते हैं, यानी कि ओवर सेलेक्ट करना चाहता है, तो वो आप यहाँ से सेलेक्ट कर सकते हैं। यहाँ पर कोई क्लॉक वगैरह नहीं होता, केवल आपको यहाँ पर टाइमिंग मेंशन करना होती है। सपोज अगर आप यहाँ पर एक से बात करते हैं कि अगर आप चाहते हैं कि 3 घंटे के बाद आपकी मशीन कपड़े वॉश करे, तो आप यहाँ पर सेट कर सकते हैं। उसके बाद आपको केवल स्टार्ट बटन को ही प्रेस करना है। तो डे एंड करने की जरूरत एक्चुअली होती क्या है? होती इसलिए तो कि बहुत से लोगों के वहाँ जो होता है दोस्तों पानी किसी और समय पे आता है और वो उनको जॉब वगैरह पे जाना होता है और वो चाहते हैं कि मशीन में वो कपड़े लोड कर दें और टाइमिंग सेट कर दें। जब पानी आए तब मशीन ऑटोमेटिकली ऑन हो जाए और आपके कपड़ों को वॉश करना शुरू कर दे और वो फिर उन्हें वो ड्राई भी आराम से कर दे। इसलिए ये डिले प्रोग्राम दिया हुआ है जो कि अपने टाइमिंग के हिसाब से आप सेट कर सकते हैं। अगली वॉश साइकिल की बात करते हैं वो है वाटर लेवल। यहाँ से आप वाटर लेवल सेट कर सकते हैं। अगर आपको मैनुअली ये सारे वॉश साइकिल यूज नहीं करना है और आपको केवल यही यूज करना है तो यहाँ से आप वाटर लेवल वगैरह सेट कर सकते हैं। यहाँ पर 3 मैनुअल प्रोग्राम और दिए हुए हैं जिसमें वॉश, रिंस और स्पिन तीनों ऑप्शन वगैरह दिए हुए हैं। आप चाहते हैं कि कपड़े केवल वॉश हो, आपको रिंस नहीं करना है, आप रिंस बाहर करना चाहते हैं, स्पिन बाहर करना चाहते हैं, यानी कि निचोड़ना भी बाहर चाहते हैं और केवल वॉश करना चाहते हैं, तो यहाँ से आप वॉश कर सकते हैं। 23 मिनट में आपके कपड़े वॉश हो जाएंगे। लेकिन आप ये चाहते हैं कि कपड़े जो है वो बाहर आपके वॉश हो चुके हैं, केवल आप खंगालना चाहते हैं, उन्हें स्पिन भी नहीं करना चाहते और वॉश भी नहीं करना चाहते हैं, केवल आप रिंस भी यहाँ से कर सकते हैं। 10 मिनट में आपके कपड़े जो है वो अच्छी तरीके से खंगाले जाएंगे। अगर आप ये चाहते हैं कि कपड़े आपने बाहर वॉश कर लिए हैं, बाहर खंगाल भी लिए हैं, केवल मशीन आपके कपड़ों को ड्राई करे यानी कि निचोड़े, तो यहाँ से आप स्पिन भी कर सकते हैं। आप ये चाहते हैं कि मशीन आपके कपड़े वॉश भी करे और रिंस भी करे लेकिन निचोड़े नहीं, तो यहाँ पर आप दोनों प्रोग्राम को एक साथ सेलेक्ट कर सकते हैं। उसके दोबारा आपको फंक्शन बटन को ही प्रेस करना होता है। आप ये चाहते हैं कि मशीन आपके कपड़े वॉश ना करे, रिंस और स्पिन करे, तो आप रिंस और स्पिन को भी यहाँ से सेलेक्ट कर सकते हैं। इसके अलावा आप तीनों वॉश साइकिल को अगर एक साथ सेलेक्ट करना चाहते हैं तो नेक्स्ट आपको फंक्शन बटन को ही प्रेस करना है, जिसमें तीनों प्रोसेस हो जाएगी और मशीन आपके कपड़ों को वॉश भी करेगी, रिंस भी करेगी और स्पिन भी करेगी। इस मशीन को आप लॉक कैसे कर सकते हैं? तो सिंपल सी प्रोसेस है। आपको डिले एंड और वाटर लेवल बटन को कुछ समय के लिए प्रेस करके रखना है। प्रेस करके रखने के बाद आपको थोड़ा सा समय देना है, मशीन आपकी यहाँ से लॉक हो जाएगी और लॉक का सिंबल भी आपके सामने शो हो जाएगा। सेम प्रोसेस से तो यानी कि सेम बटन को आप प्रेस करेंगे तो मशीन आपकी वापस से अनलॉक भी हो जाती है। अब बात करते हैं कि आप इस मशीन में आखिर कपड़े कैसे वॉश कर पाएंगे। ज्यादातर लोग ये गलती करते हैं कि जब भी वो मशीन खरीद लेता है तो ये सोचता है कि इसने तो मशीन खरीद ली है, अब मशीन में ज्यादा से ज्यादा कपड़े वो लोड कर दें और मशीन जो है उनके कपड़े वॉश कर देगी। दोस्तों ऐसा नहीं है। जितने कैपेसिटी की आपने मशीन खरीदी है, जैसे कि 7 kg की खरीदी है, तो उसमें दोस्तों आपको 90% कैपेसिटी तक की कपड़े लोड करना है, यानी कि 6.5 kg ड्राई कपड़े ही लोड करना है, जिससे कि मशीन का जो टब है वो ओवरलोड ना हो और मशीन दोस्तों आपको एक अच्छी वॉशिंग क्वालिटी प्रोवाइड करे और सालों साल आपका प्रोडक्ट आपको सर्विस देता रहे। सबसे पहले आपको यहाँ से मशीन का जो टॉप में डोर दिया है उसे ओपन करना है और ध्यान रखिएगा कि मशीन में जब भी आप कपड़े लोड करें तो आपको इसे फैलाते हुए लोड करना है। ऐसा नहीं कि दोस्तों आप इसे बंद करके एक के ऊपर एक कपड़े लोड कर दें। प्रॉपर तरीके से आप फैलाएं और कपड़ों को मशीन के टब में लोड करें। जब भी दोस्तों आप मशीन में कपड़े लोड करें तब आपको कॉइन या सिक्के पहले से बाहर निकाल लेना है, या फिर सेफ्टी पिन वगैरह है तो उसे भी आपको बाहर निकाल लेना है। अगर आप उसे बाहर नहीं निकालते हैं तो वो मशीन के जो भी पल्सेट होता है उसके नीचे की ओर जाकर स्टक हो सकती है, ड्रेन पाइप में स्टक हो सकती है। ऐसे में दोस्तों आपको काफी ज्यादा परेशानी का सामना करना पड़ सकता है, तो आप इस बात का ध्यान जरूर रखिएगा। मशीन में कपड़े लोड करने के बाद आपको यहाँ पर डिटर्जेंट डालना होता है। दोस्तों हम बात करते हैं कि आखिर आपको मशीन में कौन सा डिटर्जेंट यूज करना चाहिए।
दोस्तों ऑटोमेटिक वॉशिंग मशीन के लिए आपको मैटिक पाउडर या फिर मैटिक लिक्विड ही यूज करना चाहिए, क्योंकि स्पेशली टॉप ऑटोमेटिक वॉशिंग मशीन के लिए ही बनाया जाता है, जिससे कि आपको एक अच्छी वॉशिंग क्वालिटी मिलती है। पाउडर या फिर लिक्विड, इन दोनों में से कौन सा आपके लिए बेस्ट रहेगा? तो मैं आपको बता दूं कि दोस्तों लिक्विड आपके लिए सबसे ज्यादा बेस्ट होता है, और पाउडर के मुकाबले दोस्तों वो हाफ कंज्यूम होता है, यानी कि केवल आपको आधा ही यूज करना होता है। मान के चले कि दोस्तों अगर आप कपड़े वॉश कर रहे हैं और एक ढक्कन प्रॉपर भर के पाउडर ले रहे हैं, तो आपको लिक्विड केवल हाफ ही उसका यूज करना होता है, तो इसका बेनिफिट आपको मिल जाता है। इसके अलावा दोस्तों पाउडर की अपेक्षा लिक्विड जो है वो पानी में अच्छी तरीके से घुल जाता है, जिसकी हेल्प से आपके कपड़े अच्छी तरीके से वॉश हो जाता है। तो मैं आपको रिकमेंड यही करूंगा कि आप इस मशीन में जो है वो लिक्विड ही यूज करें। आपको लिक्विड कितने क्वांटिटी में यूज करना है, तो जिस किसी भी ब्रांड का आपने लिक्विड खरीदा है उसके ऊपर यहाँ पर पैकेजिंग के ऊपर क्लियरली मेंशन किया हुआ होता है कि आप कितने कपड़े वॉश कर रहे हैं, तो आपको कितना लिक्विड यूज करना है। नॉर्मली अगर आप जो है वो 12 से 13 कपड़े अगर डेली वॉश कर रहे हैं, तो आपको एक ढक्कन भर के या जो क्वांटिटी वगैरह दी हुई है नॉर्मली, वो आपको उस हिसाब से यूज करना है। सपोज अगर आप हेवी कपड़े जो है वो वॉश कर रहे हैं, जीन्स वॉश कर रहे हैं या फिर ब्लैंकेट वगैरह वॉश कर रहा है, तो आप क्वांटिटी थोड़ी सी बढ़ा भी सकते हैं। लिक्विड दोस्तों आपको डिटर्जेंट ट्रे में जो सेक्शन वगैरह दिए हुए हैं, जैसे कि आपको यहाँ पर 2 सेक्शन मिल रहा है, तो थोड़ा सा आप दोनों सेक्शन वगैरह में आराम से डाल सकते हैं। डिटर्जेंट डालने के बाद अगर आपकी मशीन का सॉफ्ट क्लोजिंग डोर है, तो उसे आप फुली क्लोज ना करें, उसे ऑटोमेटिकली क्लोज हो जाने दें। उसके बाद नॉर्मली आपको यहाँ से वॉश साइकिल सेलेक्ट करना है। जैसे कि मैंने आपको बताया कि हमारे पास कम कपड़ा है, यानी कि सिंगल टी शर्ट है, तो यहाँ से हम क्विक वॉश प्रोग्राम सेलेक्ट करेंगे, जो कि सेकंड नंबर का प्रोग्राम है। उसके बाद केवल आपको यहाँ से स्टार्ट बटन को ही प्रेस करना है। वॉशिंग प्रोग्राम सेलेक्ट करने के बाद मशीन पानी लेती है, और ये टोटल जो क्विक वॉश का टाइमिंग है, यानी कि 35 मिनट्स हमारे सामने शो कर रहा है, यानी कि 35 मिनट के अंदर ये मशीन आपके कपड़ों को वॉश भी करेगी, खंगालेगी यानी कि रिंस भी करेगी, और एंड में कपड़ों को निचोड़ कर ड्राई भी करेगी। सबसे पहले एरर कोड की बात करता है, वो है 4C, और ये 2 कंडीशन में आता है। पहली कंडीशन ये है कि जो भी नल या टैप है, अगर आपने उसे बंद किया हुआ है या फिर आपकी पानी की टंकी में पानी खत्म हो गया है, तो इस कंडीशन में अगर मशीन को वाटर सप्लाई नहीं मिलेगी, तो फिर मशीन 4C एरर शो करेगी। इसके अलावा लिंट फिल्टर यानी कि जो मैजिक फिल्टर आपको मिलता है, अगर आपने उसे साफ नहीं किया और वो दोस्तों काफी चौक हो गया है, तो उस कंडीशन में भी मशीन 4C एरर शो करेगी। नेक्स्ट एरर कोड SC, जिसे कि आप 5C भी पढ़ सकता है। ये किस कंडीशन में आता है? मशीन से तो अगर वेस्ट वाटर बाहर नहीं निकल पा रहा है, मान के चले कि दोस्तों ड्रेन पाइप जो है वो मुड़ गया है, या फिर उसमें कुछ भी कचरा वगैरह आ गया है, तो उस कंडीशन में ये एरर उड़ाता है। अगला एरर कोड है UB, यानी कि अनबैलेंस, और ये 2 कंडीशन में आता है। पहली कंडीशन ये है कि दोस्तों अगर आप मशीन के टब में कपड़े लोड कर रहे हैं और आपने उन्हें एक के ऊपर एक लोड कर दिया, यानी कि प्रॉपर तरीके से लोड नहीं किया, या फिर आपने ओवरलोड कर दिया, तो भी उस कंडीशन में ये एरर कोड आएगा। इसके अलावा एक और कंडीशन है कि अगर आपने मशीन को प्लेन सरफेस पर नहीं रखा है, यानी कि एक जैसी समतल जगह पर नहीं रखा है, जगह दोस्तों ऊपर नीचे है, तो उस कंडीशन में भी ये एरर कोड आ सकता है। दोस्तों अब हम ये कहेंगे कि आपके यहाँ तो जगह जो है वो प्रॉपर तरीके से प्लेन सरफेस नहीं है, तो उस कंडीशन में आपको क्या करना चाहिए? दोस्तों उस कंडीशन में मार्केट में स्टैंड आता है, तो उन्हें रखकर आपको मशीन के साथ यूज करना चाहिए, जिससे कि मशीन प्रॉपर तरीके से बैलेंस रहे और आपको ये एरर कोड ना आए। अगला एरर कोड है DC, और ये दोस्तों तब आता है जब आपके मशीन का डोर जो है वो प्रॉपर क्लोज ना हो, या फिर अगर आप मशीन कपड़े वॉश कर रही है और मशीन का डोर को ओपन कर देता है, तो उस कंडीशन में भी DC एरर कोड आता है। मशीन हमारे कपड़े वॉश कर चुकी है, और अब हम ये देखते हैं कि कितनी अच्छी वॉशिंग क्वालिटी हमें मशीन से मिली है। तो जैसे कि अभी आप देख रहे हैं कि कॉलर वगैरह पर भी कोई भी मील नहीं है, और अच्छी तरीके से हमारी ये जो टी शर्ट है वो वॉश हुई है। ड्राइंग कैपेसिटी की अगर मैं बात करूं, तो ये 60 to 70% ड्राई हो चुकी है, बिल्कुल भी इसमें पानी नहीं है। अगर हम इसे निचोड़ के भी देखें, तो आप देख पा रहे होंगे कि कुछ भी पानी इसमें से नहीं निकल रहा है। तो एक अच्छी ड्राइंग कैपेसिटी भी आपको इस मशीन से मिल जाती है। केवल इस टी शर्ट को दोस्तों आपको 15 से 20 मिनट की कड़क धूप दिखाना है, उसके बाद ये कंप्लीटली ड्राई हो जाएगी। पास्ट में भी काफी सारी वॉशिंग मशीन के डेमो वीडियो हमारे चैनल पर पब्लिश किए हैं, जिसमें मैंने मशीन के रिलेटेड सारी इन्फॉर्मेशन आपको देने की उन वीडियो के माध्यम से पूरी कोशिश की थी। दोस्तों काफी सारे यूजर ने हमसे कुछ सवाल ऐसे किए हैं, जिनको मैं इस वीडियो में आंसर करना चाहता हूं। पहला क्वेश्चन ये है कि दोस्तों क्या इस टॉपलोड ऑटोमेटिक वॉशिंग मशीन या जो भी ऑटोमेटिक वॉशिंग मशीन आती है, उसमें हम ऊपर से पानी डाल सकते हैं? दोस्तों जवाब है कि बिल्कुल नहीं डाल सकते। ये एक ऑटोमेटिक वॉशिंग मशीन है जो कि अपने हिसाब से वाटर लेवल को मैनेज करती है। तो दोस्तों आपको बिल्कुल भी ऊपर से पानी नहीं डालना है। इसके अलावा एक और क्वेश्चन है कि जब भी वो मशीन में वॉश साइकिल सेलेक्ट करता है, यानी कि जो ऑटोमेटिक वॉशिंग साइकिल सेलेक्ट करता है, तो उसका जो भी एक्चुअल टाइम होता है उससे ज्यादा मशीन टाइम क्यों लेती है? इसका सिंपल सा रीजन है, वो यह है मशीन को वाटर सप्लाई प्रॉपर नहीं मिलती। इसके पीछे 3 रीजन हो सकता है। पहला ये कि दोस्तों है कि आपकी टंकी में पानी कम हो,
दूसरा रीजन ये है कि नल का टैप है उसमें पानी का प्रेशर कम हो या फिर कुछ रुकावट आ गई हो, यानी कि कुछ कचरा वगैरह फंस गया हो। इसके अलावा तीसरा रीजन ये है तो मशीन के बैक साइड में जो वाटर रिलेट पाइप होता है वहां पर जो फिल्टर होता है उसे आपको साफ करना होता है। तो आपको ये करना है, जो वाटर लीड का पाइप है उसे यहाँ से निकालना है और यहाँ से थोड़ा सा प्रेशर देके अगर आप निकालेंगे तो यहाँ पर एक फिल्टर वगैरह दिया हुआ है। इसमें नॉर्मली क्या होता है कि यहाँ पर कचरा वगैरह जो है वो जमा हो जाता है, तो कई बार इसके कारण की वजह से भी मशीन को वाटर सप्लाई नहीं मिलती है। तो आपको इसे भी चेक करना है और इसे साफ करके दोबारा जो है कुछ इस तरीके से इसे लगा देना है और ये आसानी से फिट हो जाता है और फिर आप वाटर रिलेट पाइप को वापस इस तरीके से लगा सकते हैं। जिससे होगा ये कि दोस्तों मशीन को वाटर सप्लाई प्रॉपर मिलेगी और आपने जो भी वॉश साइकिल सेलेक्ट की है उसी हिसाब से मशीन टाइम लेकर आपके कपड़ों को वॉश करेगी। हम बात करता है सैमसंग की स्टॉक ऑटोमेटिक वॉशिंग मशीन के प्रॉस एंड कॉन्स की। इस मशीन में कमी यह है कि आपको ब्रांड की ओर से जो रेट मेश कवर मिलता है जो कि मशीन के बॉटम में इंस्टॉल किया जाता है वो उतना ज्यादा मजबूत आपको नहीं मिलता, उसे चूहे आसानी से डैमेज कर सकते हैं। अगर आपके यहाँ बहुत ज्यादा चूहे हैं तो ऐसे में दोस्तों आपको समाधान ये करना है कि मार्केट में लोहे वाली मच्छर की जाली आती है और दोस्तों स्टैंड भी आता है, तो आपको उन्हें मशीन के बॉटम में रखकर इस्तेमाल करना है जिससे कि मशीन में चूहे एंटर ना कर पाए और आपकी मशीन आपको सालों साल सर्विसेज प्रोवाइड करती रहे। इसके अलावा एक और कमी यह है कि मशीन में जब कभी भी आप कपड़े ड्राई करते हैं, यानी कि मशीन जब कभी भी स्पिन प्रोसेस रन करती है तो आप दोस्तों थोड़ा सा नॉइस लेवल ज्यादा इस मशीन का बढ़ जाता है, यानी कि पैनल उस समय वाइब्रेशन थोड़ा सा ज्यादा करता है, लेकिन दोस्तों बिल्कुल इग्नोरेबल है, इतना ज्यादा भी नहीं है कि इससे आप इरिटेट हो जाएं या फिर आप परेशान हो जाएं। वही फायदे यानी कि प्रॉस के बारे में आपको बताऊं तो ये मशीन दोस्तों एक बजट फ्रेंडली ऑटोमेटिक वॉशिंग मशीन है जो कि कम बजट में आपको सारी प्रोसेस ऑटोमेटिक प्रोवाइड कर देती है। वहीं आपको एक अच्छी बिल्ड क्वालिटी भी इस मशीन की देखने को मिलेगी। वॉशिंग क्वालिटी तो इस मशीन की काफी बढ़िया आपको मिल जाती है और दोस्तों सैमसंग की ओर से आपको आफ्टर सेल सर्विसेज का सपोर्ट भी काफी बढ़िया मिलता है। ये रही कंप्लीट डिटेल सैमसंग की स्टॉक ऑटोमेटिक वॉशिंग मशीन के बारे में। मैं उम्मीद करता हूं आपको हमारा ये डिटेल वीडियो जरूर अच्छा लगा होगा। अगर आपको हमारा ये वीडियो जरा सा भी पसंद आया हो तो प्लीज इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा अपने फैमिली फ्रेंड्स मेंबर के साथ शेयर करना बिल्कुल मत भूलिए। और अगर आपके कोई सवाल है तो प्लीज कमेंट कीजिए, मैं पूरी कोशिश करूंगा दोस्तों आपके सवालों का रिप्लाई आपको करने में। दोस्तों आज के वीडियो में इतना ही, मिलता है बहुत जल्द एक न्यू वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।